यहाँ पर दोनों पाइप, एक जिसमें कंप्रेसर से इवेपोरेटर की तरफ लिक्विड जा रहा है और दूसरी जिसमें इवेपोरेटर से निकलकर वापस कंप्रेसर के पास में जा रहा है, यह दोनों पाइप एक दूसरे के पास में सेट की जाती है। इसके पीछे रीजन है, इधर रेफ्रिजरेंट कंडेंसिंग कोयल से आ रहा है जो अभी भी काफी गर्म है और रूम को ठंडा करने के लिए जा रहा है, तो इधर वाली कोयल से थोड़ा बहुत यह भी ठंडा होने लगेगा। और इधर वाली कोयल से रेफ्रिजरेंट कंप्रेसर के पास जा रहा है, तो यह गर्म होकर पूरी तरीके से वेपर में बदलने लगेगा, जिससे ओवरऑल एयर कंडीशनिंग की एफिशिएंसी बढ़ती है। अब एक सबसे